मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर न्यू लेसन. द नेम ऑफ द लेसन इज कनेक्टिंग द डॉट्स. एज यू रीड द लेसन, एज यू नो द लेसन, यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ कनेक्टिंग द डॉट्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कनेक्टिंग द डॉट्स? द राइटर ऑफ दिस लेसन इज स्टीव जॉब्स. ही वॉज बॉर्न इन 1955 and died in 2011. He was an American entrepreneur, business magnate, innovator, and industrial designer. Actually, Steve Jobs was not a literature writer or a writer. He was an entrepreneur of America. He was a business magnate and industrial designer. He was the chairman, chief executive officer, and co-founder of Apple. He was the chief executive officer and co-founder of Apple. He is widely recognized as one of the pioneers of the microcomputer revolution of the 1970s and 1980s. And we know him, we recognize him as one of the pioneer, means founder of the microcomputer revolution in 1970s and 1980s. Now we are going to start the lesson. Today I want to tell you three stories from my life. Here Steve Jobs wrote his biography. Today I want to tell you three stories from my life. That is it. Just three stories. The first story is about connecting the dots. I dropped out of Reed College after the first 6 months, but then stayed around as a drop-in for another 80 months. Before I really quit, looking back, it was one of the best decisions I ever made. I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin dropping in on the ones that looked interesting. In this paragraph, the writer, means Steve Jobs, want to tell us the three stories of his life. He want to tell us the three stories of his life, and he want to explain us that due to these stories of his life, there was a turning point given to his life. These stories gave a turning point to his life. So he want to share these stories with us. The first story is about connecting the dots. He told his first story about connecting the dots. Means, here he want to say us, he want to tell us how we connect with our past events. I dropped out of Reed College after the first 6 months, but then stayed around as a drop-in for another 18 months before I really quit. Here the meaning of dropped out of. Here the meaning of dropped out of is given discontinued or left, and dropped in the meaning is visitor. मतलब यहाँ पर drop out जो college की life होती है, उस college की life में अगर हमारे जितने subject है उतने subject में से कुछ सब्जेक्ट हमारे बाकी है जिसमें हम ड्रॉप कर गए हैं, तो ऐसे टाइम पे हमें कॉलेज में लेक्चर अटेंड करने की परमिशन नहीं दी जाती. हम कॉलेज के आउटडोर्स में रह सकते हैं, लाइब्रेरी में जा सकते हैं, बाकी जगह जा सकते हैं, लेकिन क्लास में बैठ के जो लेक्चर्स अटेंड किया जाता है वो लेक्चर हम अटेंड नहीं कर सकते. ऐसा ही यहाँ पर कुछ राइटर के साथ में हुआ था. उन्हें रीड कॉलेज में जैसे ही उन्होंने एडमिशन लिया, उसके बाद 6 मंथ में ही उन्हें ड्रॉप आउट किया गया था लेक्चर से, मीन्स उस कॉलेज से. बट देन स्टेड अराउंड एज अ ड्रॉप इन फॉर अनादर 18 मंथ्स
बिफोर आई रियली क्विट, लेकिन उसके बाद में फिर भी अगले 18 मंथ्स तक वो ड्रॉप इन रहे, मीन्स एज अ वो विजिट देते रहे, विजिटर के जैसे, वो जैसे कॉलेज के कैंपस में जाते थे, कॉलेज के लाइब्रेरी को वगैरह यूज कर सकते थे, तो इस तरीके से उसके बाद में 18 मंथ्स तक वो कॉलेज के अराउंड रहते थे. लुकिंग बैक इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट डिसीजंस आई हैव एवर मेड. 18 मंथ्स के बाद में रियली उन्होंने उस कॉलेज को छोड़ दिया, लेकिन आज जिस जगह पर होने के बाद वो सोचते हैं, आज जिस जगह पर है तब वो सोचते हैं कि ये जो डिसीजन उन्होंने वहाँ पर लिया था कि 18 मंथ्स तक उन्हें कॉलेज में ड्रॉप इन करना है, वो डिसीजन उनके लिए सबसे बेस्ट डिसीजन था. जो डिसीजंस उन्होंने लिए उसमें सबसे बेस्ट डिसीजंस वो था, ऐसा वो मानते हैं. तो ऐसा क्या हुआ था उस डिसीजन की वजह से, वो आगे हमें बताएंगे. आई कुड स्टॉप टेकिंग द रिक्वायर्ड क्लासेस दैट डिडंट इंटरेस्ट मी. उन्होंने क्या किया था, जो क्लासेस वो पहले अटेंड करते थे उन क्लासेस में उन्हें इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन फिर भी वो वहाँ पर अटेंड करते थे, तो उन्होंने जिन क्लासेस में उन्हें इंटरेस्ट नहीं है वो क्लासेस उन्होंने अटेंड करना स्टॉप कर दिया. एंड बिगिन ड्रॉपिंग इन ऑन द वंस दैट लुक इंटरेस्टिंग. और उसके बाद में उन्होंने एक्चुअल में उन्हें जिस क्लासेस में इंटरेस्ट था, जो वो आगे कुछ करना चाहते थे, उन क्लासेस में उन्होंने उन क्लासेस को अटेंड करना, उसमें इंटरेस्ट लेना उन्होंने शुरू किया. आई डिडंट हैव अ डॉर्म रूम सो आई स्लेप्ट ऑन द फ्लोर इन फ्रेंड्स रूम्स. जैसे कि हमें पता है कि उन्हें ड्रॉप आउट किया गया था क्लास से, कॉलेज से, और इसीलिए डॉर्म रूम मीन्स जहाँ पर स्टूडेंट्स बहुत सारे होते हैं, जहाँ पर एक बहुत बड़ी बेडरूम होती है और बहुत सारे बेड्स वगैरह होते हैं. तो जैसे कि उन्हें यहाँ पर क्लास से निकाला, कॉलेज से निकाला गया, जैसे कि उन्हें यहाँ पर कॉलेज से निकाला गया था, तो उन्हें वहाँ पर बेड भी नहीं मिला, तो वो ऐसे डॉर्म रूम के हिस्सा नहीं बन पाए, और इसीलिए अपने फ्रेंड्स के रूम पे नीचे फ्लोर पर उन्हें सोना पड़ता था. आई रिटर्न कोक बॉटल्स फॉर द 5 सेंट डिपॉजिट्स टू बाय फूड विथ, एंड आई वुड वॉक 7 miles अक्रॉस टाउन एवरी संडे नाइट टू गेट वन गुड मील अ वीक एट द हरे कृष्णा टेम्पल. आई लव्ड इट एंड मच ऑफ व्हाट आई स्टम्बल्ड इनटू बाय फॉलोइंग माय क्यूरियोसिटी एंड इंट्यूशन टर्न आउट टू बी प्राइसलेस लेटर ऑन. Here is one example. Reed College offered perhaps the best calligraphy instructions in the country. Because I had to take a calligraphy class, I learned about serif and sans serif typefaces, about what makes great topography great. यहाँ पर उन्होंने कहा है कि अपने फ्रेंड्स के रूम में वो फ्लोर पर सोते थे नीचे, उसके बाद में कोक की जो बोटल्स है वो खाली बोटल्स को वापस करने के बाद 5 सेंट डिपॉजिट उन्हें मिलता था, 5 सेंट उन्हें मिलते थे, और वो कोक की बोटल वो वापस करते थे और उन 5 सेंट में वो अपना खाना खरीदते थे. उसके बाद में हफ्ते में एक बार उनके टाउन में हर संडे को 7 किलोमीटर्स 7 miles वो चलकर जाते थे. हरे कृष्णा नाम का एक टेम्पल था और वहाँ पर अच्छा खाना मिलता था, जैसे भंडारा वगैरह होता है, वैसे हर संडे को 7 miles चलकर वो जाते थे वहाँ पर खाना खाने के लिए. आई लव्ड इट क्योंकि वहाँ का खाना उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद था. एंड मच ऑफ व्हाट आई स्टम्बल्ड इन टू बाय फॉलोइंग माई क्यूरियोसिटी एंड इंट्यूशन टर्न आउट टू बी प्राइसलेस लेटर ऑन. और उसके बाद में उन्हें एहसास हुआ कि उनकी जो क्यूरियोसिटी है, उनका जो इंट्यूशन है, वो किस तरीके से बढ़ता गया है. यहाँ पर उन्होंने एक एग्जांपल दिया है, रीड कॉलेज ने ऑफर्ड किया था एक बेस्ट कॉलीग्राफी इंस्ट्रक्शंस के लिए पूरे वर्ल्ड में, उनकी कंट्री में, और जैसे कि उन्होंने कॉलीग्राफी अपने क्लास में अटेंड किया था, इसीलिए उन्हें सेरिफ और सैन सेरिफ टाइप फेसेस जो होते हैं उसके बारे में उन्हें बहुत कुछ पता था.
और जिसकी वजह से टाइपोग्राफी को और भी अच्छा बनाया जा सकता है। ये कंप्यूटर्स लैंग्वेज की कंप्यूटर्स में की कुछ लैंग्वेजेस होती है सेरिफ और सैन सेरिफ, जिसकी वजह से हम आसानी से समझ सकते हैं। 10 years later when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me and we designed it all into the Mac. If I had never dropped in on that course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or for that matter even proportionally spaced fronts. उसके बाद में 10 years के बाद में जब उन्होंने पहला मैकिंटोश कंप्यूटर डिज़ाइन किया, इट ऑल केम बैक टू मी, तो जो उन्होंने वहाँ पर टाइपोग्राफी में सेरिफ और सैन सेरिफ की जो लैंग्वेजेस वगैरह उन्होंने सीखी थी वो लैंग्वेजेस वहाँ पर उनको बहुत यूजफुल रही। एंड वी डिज़ाइंड इट ऑल इनटू द मैक। और फिर उन्होंने जब उन्होंने वो नया कंप्यूटर मैकिंटोश बनाया था तब वो सभी बातें डिज़ाइन करते वक्त उन्हें बहुत यूजफुल रही। इफ़ आई हैड नेवर ड्रॉप इन ऑन दैट कोर्स इन कॉलेज द मैक वुड हैव नेवर हैड मल्टीपल टाइप फेसेस और फॉर दैट मैटर इवन प्रोपोर्शनली स्पेस फ्रॉन्ट्स। अब यहाँ पर उन्होंने कहा है कि अगर उन्होंने उस वक्त अपने कॉलेज में ड्रॉप इन नहीं किया होता, उन्होंने ड्रॉप नहीं किया होता और जैसे कि उनको जिस टाइप में जिस स्टडी में इंटरेस्ट नहीं था वो छोड़कर जिसमें इंटरेस्ट है वो स्टडी उन्होंने नहीं की होती, तो शायद आज ये जो मैकिंटोश कंप्यूटर है वो नहीं बनाया होता। एंड वी विल सी द नेक्स्ट पार्ट ऑफ आवर लेसन इन आवर नेक्स्ट पीरियड।